Hello dear all, welcome to our channel Smart Indian Model School. Smart Indian Model School present Smart Indian EduFun classes. EduFun online classes includes course Studies of Playgroup to Class 12, Emotional and Communication Skills, Happiness classes and DIY activities. हेलो बच्चों, दिस इज़ आवर फर्स्ट वीडियो ऑफ टुडेज़ क्लास एंड टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट परमानेंट टिश्यू. बिफोर स्टार्टिंग आवर टुडेज़ टॉपिक, लेट्स हैव अ लुक दैट व्हाट वी हैव डन इन दिस चैप्टर 6 टिश्यूज़. वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द इंट्रोडक्शन ऑफ द टिश्यू एंड द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एन ऑर्गेनिज्म. वी हैव डिस्कस्ड द डिफरेंसेज बिटवीन प्लांट टिश्यूज़ एंड एनिमल टिश्यूज़. वी हैव स्टार्टेड द प्लांट टिश्यूज़ फर्स्ट and completed the meristematic tissue in our previous class, and today we will start permanent tissue. So here you can see that permanent tissues have two classification, one on the basis of the cell types of cell, what it is made up of. Here you can see there are two types of the tissues on the basis of this classification, that is the simple permanent tissue and second one is the complex permanent tissue. And in the second classification, it is based on the functions they perform. So first one is the protective and dermal tissue, vascular and transportive tissue or ground tissue. So let's start our topic, permanent tissue. So let's start. Permanent tissue. What is permanent tissue? When meristematic cells, what are meristematic cells? The dividing cells of plant. When meristematic cells undergo differentiation after maturation, मतलब maturation होता है, differentiate करती है cell, then it becomes permanent tissue. मतलब कि permanent tissue जो है वही meristematic tissue है. meristematic tissue ही permanent tissue बनाती हैं. कैसे? उनमें differentiation होता है, maturation आता है, उसके बाद वो permanent tissue बन जाती है. अब क्या होता है कि dividing cells जो होती हैं वो mature हो रही होती हैं, differentiation हो रहा होता है उनके अंदर, वो क्या करती हैं कि specific role ले लेती हैं, take up a specific role and lose the ability to divide. और एक टाइम के बाद जाके जो meristematic cells होती हैं वो अपनी ability जो divide करने की है वो lose कर जाती हैं, तो fully matured हो जाती हैं, तो वो किस में convert हो जाती हैं? Permanent tissues में, जो कि होती हैं non-dividing tissues. तो इनको इसीलिए mature meristematic tissue भी कहते हैं. Now let's see what is differentiation. We have talked about above that meristematic tissues undergo differentiation. So what is differentiation? Differentiation is the process in which a cell changes from one cell type to another, or usually that another type is specialized type. मतलब कि जब चेंज आ रहा होता है वो एक स्पेशल चेंज ही होता है, स्पेशलाइज्ड चेंज होता हैगा. स्पेशलाइज्ड जो है रोल वो एक्वायर कर लेता है, उसको क्या कहते हैं? डिफरेंशिएशन कहते हैं. सो सेल्स ऑफ मेरिस्टोमैटिक टिश्यू डिफरेंशिएट टू फॉर्म डिफरेंट टाइप्स ऑफ परमानेंट टिश्यूज़. ठीक है, समझ आ गया परमानेंट टिश्यूज़ क्या. परमानेंट टिश्यूज़ क्या क्या होती हैं? नॉन डिवाइडिंग सेल्स होती हैं, दे कैन नॉट डिवाइड, और ये मेच्योर मेरिस्टोमैटिक टिश्यूज़ होती हैं. डिफरेंशिएशन क्या करता है? जब मेरिस्टोमैटिक टिश्यू में डिफरेंशिएशन होता है तो परमानेंट, अब देखो क्या है, नॉन डिवाइडिंग है ना, पूरी फुल्ली मैच्योर्ड हो गए होंगे. मतलब कि जब डिवीजन आगे नहीं होगा तो क्या होगा, जो शेप साइज और फंक्शन वो एक्वायर करेंगे डिफरेंशिएशन के बाद, वो क्या हो जाएगा? परमानेंट हो जाएगा. सो क्या कहते हैं? डिफरेंशिएशन इन मेरिस्टोमैटिक टिश्यू रिजल्ट इन द परमानेंट रिजल्ट द परमानेंट शेप साइज एंड फंक्शन इन द परमानेंट टिश्यू. So here is our classification of permanent tissue. So here the classification is based on the type of cell that the permanent tissue is made up of. तो सिंपल परमानेंट टिश्यू क्या है? जो सिंपल सेल से, मतलब कि सिंगल टाइप ऑफ सेल से बने हैं, वो होते हैं सिंपल परमानेंट टिश्यू. जो कॉम्प्लेक्स टिश्यू हैं वो बने हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल से, ये हम पहले पढ़ चुके हैं. उसके बाद सिंपल परमानेंट टिश्यू फर्दर डिवाइडेड है 3 टाइप्स ऑफ सेल, दैट इज पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा एंड स्क्लेरेनकाइमा, जिनको हम आगे नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे. यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए कृपया बेल बटन दबाएं और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें.
Please subscribe our channel of Edu Fun Classes. Thank you for watching.